नमस्कार, पेश है प्रोग्राम तस्वीर। तस्वीर के इस कैनवास पर आज गब्बर सिंह के बाद यदि कोई बहुत ज्यादा कामयाब हुए खलनायकी में तो वो नाम है मोगेम्बो का। जी, अमरीश पुरी पीरों फकीरों की धरती पंजाब के जालंधर में पैदा हुए थे 22 जून 1932 को अमरीश पुरी। कई हिट फिल्में उनके खाते में हैं। निशांत, मंथन, गांधी, मंडी, हीरो, कुली। मोगेम्बो वाली फिल्म मिस्टर इंडिया को कोई कैसे भुला सकता है। फिर नगीना, लोहा, घायल, विश्वात्मा, दामिनी, कर्ण अर्जुन, कोयला, बहुत लंबी फहरिस्त है साहिबान। बने तस्वीर प्रोग्राम के इस कैनवास पर आज हम चर्चा कर रहे हैं अपने जमाने के मशहूर खलनायक मोगेम्बो खुश हुआ अमरीश पुरी का यह संवाद सिने दर्शक शायद ही कभी भूल पाएंगे। संगीत नाटक अकादमी और 3 मर्तबा फिल्म फेयर पुरस्कार से नवाजे जा चुके अमरीश पुरी हिंदी सिनेमा के सबसे मशहूर खलनायक के रूप में शोहरत की बुलंदियां छूने वाले अमरीश पुरी। चरित्र अभिनेता मदन पुरी के अनुज अमरीश पुरी हिंदी फिल्मों की दुनिया का एक प्रमुख। ऐसा बताया जाता है साहिबान कि 1984 में एक अंतर्राष्ट्रीय फिल्म बनी थी इंडियाना जोन्स एंड द टेम्पल ऑफ डूम। इसमें उन्होंने मोलाराम की भूमिका निभाई थी जो काफी चर्चित रही। इस किरदार का ऐसा असर हुआ साहिबान कि उन्होंने हमेशा हमेशा के लिए अपना सिर मुड़ा कर रखने का फैसला किया। संसिटी के इस मंच पर इस वक्त आप सुन रहे हैं प्रोग्राम तस्वीर, और तस्वीर के इस कैनवास पर आज हम जिक्र कर रहे हैं अपने जमाने के मशहूर खलनायक अमरीश पुरी का। अमरीश पुरी के बड़े भाई मदन पुरी पहले से ही फिल्मों में स्थापित हो चुके थे। किस्मत आजमाने के लिए मुंबई पहुंचे, लेकिन पहले ही स्क्रीन टेस्ट में फेल हो गए। फिर उन्होंने भारतीय जीवन बीमा निगम में नौकरी की। बीमा कंपनी की नौकरी के साथ साथ वो नाटककार सत्यदेव दुबे के लिखे नाटकों पर पृथ्वी थिएटर में काम करने लगे। रंगमंचीय प्रस्तुतियों ने उन्हें टीवी विज्ञापनों तक पहुंचाया, जहां से वो फिल्मों में खलनायक के किरदार तक पहुंच गए। तस्वीर के इस कैनवास पर आज हम जिक्र कर रहे हैं अपने जमाने के मशहूर खलनायक अमरीश पुरी का। साहिबान, अमरीश पुरी को अपने शुरुआती दौर में बहुत संघर्ष करना पड़ा। अमरीश पुरी ने 1960 के दशक में रंगमंच को आगे बढ़ाने में अहम भूमिका निभाई। उन्होंने दुबे और गिरीश कर्नाड के लिखे नाटकों में शानदार प्रस्तुतियां दी। रंगमंच पर बेहतर प्रस्तुति के लिए उन्हें 1979 में संगीत नाटक अकादमी की तरफ से पुरस्कार दिया गया, जो उनके अभिनय करियर का पहला बड़ा पुरस्कार था। लंबा कद, ऊंची कदकाठी, बेहद दमदार आवाज और जबरदस्त संवाद अदायगी जैसी खूबियों के मालिक अमरीश पुरी को हिंदी सिनेमा जगत के सबसे कामयाब खलनायकों में गिना जाता है। लेकिन ये भी गौरतलब है साहिबान के कामयाबी के शिखर को छूने से पहले उन्हें बीमा कंपनी में नौकरी भी करनी पड़ी। अमर खलनायकों में से एक स्वर्गीय अमरीश पुरी फिल्मों में हीरो बनने का ख्वाब लेकर मुंबई नगरिया पहुंचे, पर मायूस होकर रंगमंच की दुनिया में चले गए। ये बात भी बड़ी गौरतलब है साहिबान कि उनके नाटकों को देखने के लिए श्रीमती इंदिरा गांधी और अटल बिहारी वाजपेयी जैसे लोग भी आया करते थे थिएटरों में। वो अपनी जहनी सुकून के लिए रंगमंच से हमेशा जुड़े रहे, लेकिन आजीविका चलाने के लिए उन्हें फिल्मों का सहारा लेना पड़ा। बेहतर आजीविका के लिए फिल्मों की दुनिया में आए। गब्बर सिंह के बाद दूसरे सबसे कामयाब खलनायक मोगेम्बो के रूप में लोकप्रिय हुए। इस प्रोग्राम में आज हम जिक्र कर रहे हैं अपने जमाने के मशहूर खलनायक अमरीश पुरी का। साहिबान, अमरीश पुरी ने कला और व्यावसायिक फिल्में दोनों में कामयाबी के कीर्तिमान स्थापित किए। उन्होंने करीब 325 के आसपास फिल्मों में भूमिकाएं निभाई। अमरीश पुरी की आत्मकथा जीवन एक रंगमंच उनके इंतकाल के करीब 5 वर्षों के बाद हिंदी में तर्जुमा होकर विश्व पुस्तक मेले में आई। उन्होंने अपनी आत्मकथा में एक जगह लिखा है साहिबान के समानांतर फिल्मों से व्यावसायिक फिल्मों में आने से मेरे भीतर के अभिनेता ने बहुत कुछ खो दिया। वे लिखते हैं कि मैं तो यहां तक कहता हूं कि कला फिल्में अभिनय के विद्यालय हैं, तो व्यावसायिक फिल्में धन जुटाने के लिए। ये फिल्में मेरी दाल रोटी हैं, आजीविका हैं। आत्मकथा के अनुसार अमरीश पुरी प्राण के बड़े प्रशंसक थे। उन्हें असल शोहरत हासिल हुई मिस्टर इंडिया की मोगेम्बो से। ये चरित्र 1953 में बनी अंग्रेजी फिल्म मोगेम्बो से लिया गया था, जो हिटलर के चरित्र को ध्यान में
मित्रों, तस्वीर प्रोग्राम में आज बस इतना ही।